नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक कमाल का ऐप जिसका नाम है रेल वन। अगर आप ट्रेन से सफ़र करते हैं तो यह ऐप आपके लिए बहुत काम का है। इसमें आपको ट्रेन की लाइव लोकेशन, सीट की अवेलेबिलिटी और ट्रेन बुकिंग सब कुछ एक ही जगह पर मिल जाता है। रेल वन ऐप से आप आसानी से पीएनआर स्टेटस चेक कर सकते हैं, ट्रेन टाइम टेबल देख सकते हैं, यहाँ तक कि प्लेटफॉर्म नंबर की जानकारी भी पा सकते हैं। सबसे अच्छी बात है कि इसका इंटरफेस बहुत ही सिंपल और यूजर फ्रेंडली है। तो दोस्तों, अगली बार जब आप ट्रेन से सफ़र करें तो रेल वन ऐप का ज़रूर इस्तेमाल करें। सफ़र होगा आसान और तनाव मुक्त। डाउनलोड कीजिए और ट्राई कीजिए। थैंक यू वेरी मच।